एक समय था जब मोबाइल गिर जाता था तो बैटरी बाहर आ जाती थी, और अब मोबाइल गिर जाए तो कलेजा बाहर आ जाता है। कल रात पीने के बाद तो हद ही हो गई यारों। होटल समझकर अदालत में चले गए। सामने बैठा जज बोला, ऑर्डर ऑर्डर। हमने भी बोल दिया, एक चिकन 2 क्वार्टर। एक शराबी हमेशा शिव जी के मंदिर में जाता था और नियत समय पर पूजा पाठ करता था। एक दिन पुजारी ने यह देखना चाहा कि इसे होश वगैरह भी रहता है या नहीं। उसने शिव जी के जगह गणेश जी की मूर्ति रख दी। उस दिन भी शराबी आया, गणेश जी की मूर्ति देखी, पूजा पाठ वगैरह किया और जाते जाते गणेश जी से बोला, छोटू पापा आए तो बता देना कि अंकल आए थे।